सो हेलो माई डियर किड्स एंड वेलकम बैक. एज यू ऑल नो दैट लास्ट क्लास में हम एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, दैट इज एनिमल किंगडम. सो टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व प्रीवियस 10 ईयर क्वेश्चंस फ्रॉम दिस चैप्टर, दैट इज 2021 से लेकर 2010 तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं. एंड ऑल्सो इफ यू हैव मिस्ड एनी ऑफ द क्लासेस फ्रॉम दिस पर्टिकुलर चैप्टर, सो आई एडवाइज यू टू फर्स्ट गो एंड रिवाइज दिस चैप्टर. आप चाहे रिकॉर्डिंग्स देख लीजिए या फिर अपने से सेल्फ स्टडी करके इसको रिवाइज करके आइए एंड देन ओनली कम एंड सॉल्व दीज क्वेश्चंस, बिकॉज अदरवाइज बहुत सारे बच्चे क्लास में क्लूलेस बैठे रहते हैं व्हेन वी आर सॉल्विंग द पीवाईक्यू. सो पीवाईक्यूज 11 इयर्स के हैं, फ्रॉम द ईयर 2021 अप टू ईयर 2010. सो विदाउट एनी डिले वी विल बी स्टार्टिंग विद द क्वेश्चंस. और उसके पहले बिफोर वी स्टार्ट दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन, आई वॉन्ट यू ऑल टू रिस्पॉन्ड हियर. लेट मी सी who all are present here right now right here and who all are ready for this amazing super important topic and super important session, because this chapter is at most important. Ab maan ke chalo ki aapke NEET exam mein is chapter se 4 se 5 questions to aate hi hai, aur minimum 3 questions and maximum 5 questions is the pattern which can be asked from this particular chapter. So jaldi se mujhe thumbs up bhej dijiye, quickly send me thumbs up so that I can get to know who all are present attending the lecture right now, attending the session right now right here. All right, very good, amazing response I'm getting here. Jaldi se sare bache send me a thumbs up, quickly, be quick. Let me see who all are present here, who all are ready, who all are ready to solve all the important questions from the year 2021 up to year 2010. All right, so as I can see here, many kids are present. And hello Rishabh, we have already completed this chapter beta. Agar aapko conceptual, if you are talking about the concepts, we have actually talked about each and every point, each and every topic from NCERT we have covered. Aur abhi is session mein hum concepts as such detail mein nahi padhne wale, kyunki already hum ye chapter cover kar chuke. Yahan par we are just going to go through the PYQs very quickly. Ek bahut hi quick speed mein hum yahan par PYQs solve karenge. And I want all you kids participation here. मुझे आप सभी का पार्टिसिपेशन यहां पर चाहिए, 100% पार्टिसिपेशन आई वांट. फॉर ईच क्वेश्चन आई विल बी गिविंग यू 10 सेकेंड्स आपको मिलेंगे, 10 सेकेंड्स में आपको क्वेश्चन का आंसर यहां पर सेंड करना है. आर यू रेडी ऑल ऑफ यू? Are you ready for this very very important session from Animal Kingdom? Yes, all right. So without any delay, चलिए शुरू करते हैं हमारे question number 1 से. And the question is from the year 2021 का ही question है, बहुत ही latest question है. And let us see what is asked over here. So you have to read the following statements and then you have to choose the correct answer from the options given below. You have to choose the correct answer from the options given below. So here you can see the statements and here are your options. और एक बार statements पढ़ लेते हैं. Metagenesis is observed in helminths. Echinoderms are triploblastic coelomates. Roundworms have organ system level of body organization. Comb planes present in ctenophores, they help in digestion. Water vascular system is characteristic of echinoderms. So let's have a look what all you have to answer. All of you will be having 10 seconds, 10 seconds mein, and your time starts now. 10 seconds mein you have to give the answer for this particular question. Yes, Chiranjeevi, Srushti, definitely I can see your answers and I can see everyone's response here. I have already told you, jitne bhi bachche yahan par respond karte hain, I can see everyone's response here and I definitely know who all are participating, who all are actually giving their answers very quickly. And kuch bachche jo beech beech mein gayab ho jate hain, unke bare mein bhi mujhe yahan par pata chal jata hai. So please make sure that you are very attentive in the class, you actually solve all the questions that we are doing here. So as I can see, the answers that I have received for this particular question, mostly the answers are
वेरी गुड, द आंसर आर एब्सोल्युटली करेक्ट. सो चलिए जल्दी से इसको हम डिस्कस कर लेते हैं. मेटाजेनेसिस इज ऑब्जर्व्ड इन हेलमिंट्स. क्या हेलमिंट्स के अंदर हमने मेटाजेनेसिस पढ़ा था? नो, मेटाजेनेसिस वी एक्चुअली स्टडीड, इफ यू रिमेंबर वी स्टडीड इट इन ओबेलिया. ओबेलिया के अंदर हमने मेटाजेनेसिस का एग्जाम्पल पढ़ा था, जिसके अंदर ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होती है, राइट? सेक्शुअल एंड एसेक्शुअल साइकिल्स एक दूसरे को ऑल्टर करती हैं, दैट इज व्हाट वी हैड स्टडीड. इकाइनोडर्म्स आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एंड सीलोमेट एनिमल्स. क्या ये बात सच है? डेफिनेटली 100% ट्रू. देन राउंड वर्म्स, दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन. डेफिनेटली ट्रू स्टेटमेंट दिस इज. देन कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट इन टीनोफोर्स हेल्प इन डाइजेशन. नो, दे हेल्प इन मूवमेंट. तो ये गलत हो गया यहाँ पर. देन वाटर वास्कुलर सिस्टम इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इकाइनोडर्म्स. येस, डेफिनेटली इट इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इकाइनोडर्म्स. एंड वाटर कैनाल सिस्टम, दैट्स द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पॉरीफोर्स, राइट? सो आई होप ये सारी बातें आपको याद है. और यहाँ से हम ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे जिसमें बी, सी और ई करेक्ट दिया हुआ है. दैट मीन्स आंसर 4 has to be our correct answer. And as I can see, mostly बच्चों ने यही answer दिया है. So अब आते हैं अगले question पे. And the next question in front of your screen is again from the year 2021. And what you have to do here is you have to match the column. Match the column 1 with column 2. Here you can see metamerism, canal system, complex, nidoblast and cilentrata, tenophora, annelida, porifera is given over here. So जल्दी से आपको match करना है और यहाँ से आपको answer select करना है. You have the answers over here. All right. So let us see what all response I am receiving here. चलिए. So बेटा लोकेश, अगला चैप्टर ये खत्म होने के बाद ही चालू होने वाला है. वंस वी कंप्लीट ऑल द PYQs, देन वी विल स्टार्ट द न्यू चैप्टर. अभी नए चैप्टर की चिंता क्यों हो रही है? पहले PYQs सॉल्व करो जल्दी से. गिव मी रिस्पॉन्सेज फॉर दिस. ऑल राइट, सो एज आई कैन सी हियर दैट बहुत सारे बच्चों का ऑलरेडी आंसर आ गया. मैच द कॉलम वाले क्वेश्चन सॉल्व करना एक्चुअल में बहुत आसान हो जाता है जब अगर एक भी मैच यहाँ पर हमें मिल जाता है. सो वी कैन गेट टू द आंसर, राइट? सो चलिए इसको जल्दी से हम मैच कर देते हैं. मेटामेरिज्म वी ऑल नो एनिलिडा की कैरेक्टरिस्टिक है. केनाल सिस्टम होता है पॉरीफेरा में, कॉम्प्लेक्स होती है टीनोफोरा में और निडोब्लास्ट होते हैं सिलेंट्रेटा के अंदर. सो इन दिस मैनर ए का है 3 और दो ऑप्शन में ए का 3 दिया हुआ है. देन केनाल सिस्टम का 4 है, दैट मीन्स का 4 है, दो ऑप्शंस में 4 दिया हुआ है तो हमें और आगे सॉल्व करना पड़ेगा. कॉम्प्लेक्स का दैट मींस सी का 2 है, सो दैट वी कैन सी इन ऑप्शन नंबर 3. एंड निडोब्लास्ट दैट मींस डी का 1 है, सो डेफिनेटली 3 इज आवर करेक्ट आंसर हियर. सो 3 हमारा करेक्ट आंसर है. जितने भी बच्चों ने आंसर किया है, वेरी गुड, शाबाश मेरे बच्चों. नाउ लेट्स कम टू, अच्छा खुद को ऐसे शाबाशी दे देना वेन एवर आई एम सेइंग शाबाश, तो खुद को यू हैव टू टैप योर बैक एंड गिव शाबाशी, ठीक है? सो नेक्स्ट क्वेश्चन, मैच द कॉलम. यहाँ पर भी लिस्ट 1 और लिस्ट 2 है. 2021 का ही क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर एंड यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम हियर. करेक्ट आंसर आपको यहाँ पर बताना है. फाइजेलिया लिम्यूलस, एनसाइक्लोस्टोमा, पिंक टाडा, पर्ल ऑयस्टर, पोर्चुगीज मैनोवॉर, लिविंग फॉसिल या फिर हुकवर्म. अब एनिमल किंगडम एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर बहुत ही फ्रीक्वेंटली एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन या फिर कैरेक्टरिस्टिक बेस्ड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं. सो यू हैव टू मेक श्योर कि आप इसका रिविजन बहुत ही अच्छी तरह से करो, क्योंकि जब हम ये चैप्टर पढ़े थे आप सभी को याद होगा हमने बहुत सारे निमोनिक्स के थ्रू इसके एग्जाम्पल्स याद किए थे. लेकिन निमोनिक्स भी कई बार बच्चे भूल जाते हैं, मतलब जब एग्जाम पास आने वाली होती है या फिर कुछ टाइम बीत जाता है. सो दे जस्ट से कि अब तो इतने सारे निमोनिक्स हो गए कि निमोनिक्स ही याद नहीं आते. सो दैट इज व्हाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू हैव टू गो थ्रू दीज काइंड ऑफ चैप्टर्स अगेन एंड अगेन, जिसमें एग्जाम्पल्स ज्यादा है, जिसमें कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा याद रखने वाली है. ऐसे चैप्टर्स आपको वीकली या फिर एटलीस्ट मंथ में 2 बार तो रिवाइज करना ही है, तब आपको अच्छी तरह से याद रहेंगे चीजें. ओके, सो लेट अस सी क्या आंसर्स आ रहे हैं इस चैप्टर इस क्वेश्चन के लिए. ऑल राइट, वेरी गुड वेरी गुड. मोस्टली द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग बच्चों, यस डेफिनेटली बिल्कुल सही जवाब दिया है. बहुत ही क्विक और अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है आज. तो चलिए अब हम यहाँ पर मैचिंग कर लेते हैं. फाइजेलिया वी ऑल नो फाइजेलिया होता है पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर. देन लिम्यूलस दिस इज लिविंग फॉसिल एंड एनसाइक्लोस्टोमा होती है हुकवर्म और पिंक टाडा होता है पर्ल ऑयस्टर. सो यहाँ पर ए का 2 है,
किस ऑप्शन में है, दो ऑप्शंस में है, ए का टू एंड देन बी का थ्री है इन टू ऑप्शंस अगेन एंड देन सी के सामने लिखा है फोर हमारे ऑप्शन थ्री में. सो थ्री वी विल हैव टू सिलेक्ट हियर एंड देन यू कैन सी डी का वन लिखा है, बिल्कुल सही है. सो इन दिस मैनर वी विल सिलेक्ट आंसर थ्री हियर. सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा. Which one of the following organisms bear hollow and pneumatic long bones? कब का question है बच्चे? 2021 का question है, latest question है. And you can see here the options. That means Neophron, Hemidactylus, Macropus, Ornithorhynchus. All right, very very important to understand that animal kingdom is such a chapter जिसके अंदर आपको examples NCERT में जितने भी दिए हैं सारे examples आपको याद होने ही चाहिए, then only you will be able to score good. आप देख सकते हो इसी साल 2021 में ही चार questions तो यहाँ पर आपको सामने दिख ही रहे हैं and every year approximately 4 to 5 questions इससे पूछे जाते हैं. so chapter बहुत ज़्यादा important है बच्चों and that is why you have to prepare it accordingly. So चलिए देखते हैं what answers I have got for this. What all you are answering for this question? अच्छा अब इस question में I was expecting कि ये तो बिल्कुल सब ही correct करेंगे लेकिन इसके अंदर mixed answers यहाँ पर आ रहे हैं. I am receiving mixed answers for this question. चलिए कोई बात नहीं. So हम यहाँ पर discuss करते हैं इसको. Pneumatic hollow and pneumatic long bones की बात चल रही है. किसके अंदर होते हैं pneumatic bones? Hollow bones. Birds में. Birds they need hollow bones because they need to fly. And इन चारों options में से bird कौन है? Who is bird amongst all these options? Neophron, Macropus, Hemidactylus and Ornithorhynchus. You have to remember this that Neophron is a bird. Neophron vulture का scientific name यहाँ पर लिखा हुआ है आपके सामने. So Neophron is vulture और vulture is the only bird out of these. बाकी Macropus तो आपका kangaroo है. Ornithorhynchus को सब जानते हैं, इसको तो भूल ही नहीं सकते, बहुत important example है. Platypus, right? Duck-billed platypus. Then Hemidactylus होती है आपकी lizard and apart from that all these options they are not of AVs. AV सिर्फ एक है, that is Neophron. That is why A has to be our correct answer. Then next question in front of your screen is here from the year 2020. 2020 का question है आपके सामने and what you have to do here, which of the following statements are true for phylum Chordata? Phylum Chordata के बारे में आपको true statement select करना है and statements हैं in Urochordata, notochord extends from head to tail and it is present throughout their life. In Vertebrata, notochord is present during the embryonic period only. Central nervous system is dorsal and hollow. या फिर Chordata is divided into 3 subphyla, that is Hemichordata, Tunicata and Cephalochordata. These are the options in front of you. और यहाँ से आपको दो statements select करने हैं जो कि correct दिख रहे हैं आपको. All right. So phylum Chordata के बारे में true statement you have to select and for that you have got 10 seconds all of you. 10 seconds. All right. And let's see who all are giving the right answer for this particular question. All right. So as I can see here, most of the answers that I am receiving here, they are absolutely correct. बिल्कुल सही response यहाँ पर आप लोग दे रहे हैं. And some kids, they are getting confused. So that is why I always say that if you have revised well, you won't find this kind of confusions. So let's discuss this question. Which of the following statements is true about phylum Chordata? So first statement आपके सामने है. That is in Urochordata, notochord extends from head to tail and it is present throughout their life. Throughout their life present होती है क्या Urochordata में? No. Urochordata में larval tail में present होती है सिर्फ. Larva की tail region में, right? So ये statement wrong है. In Vertebrata, notochord is present during embryonic period only. This is definitely true. Later on it gets converted into vertebral column. Then central nervous system is dorsal and hollow.
डेफिनेटली इफ वी टॉक अबाउट फाइलम कॉर्डेटा, सो फाइलम कॉर्डेटा के अंदर जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो डॉर्सल एंड हॉलो होता है, सो दैट इज ऑल्सो ट्रू. देन कॉर्डेटा इज डिवाइडेड इंटू थ्री सब फाइला. हेमी कॉर्डेटा, नो, हेमी कॉर्डेटा इज अ डिफरेंट फाइलम एट ऑल, हमने ये पढ़ा हुआ है. सो बी एंड सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है, एंड दैट्स वाई डी आंसर जिन भी बच्चों ने यहाँ पर किया है एब्सोल्युटली करेक्ट. जो बच्चे कन्फ्यूज हो गए, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज थिंग्स. Okay, then coming to next question in front of you, bilaterally symmetrical and acoelomate animals are exemplified by, and 2020 ka question hai ye, options are Ctenophora, Aeschylmens, Platyhelminths and Annelida. Bilaterally symmetrical and acoelomate animals aapko yahan se ye charon mein se select karne hain. Very important question from the year 2020 and your time has started already. And as I can see, lightning fast speed से कुछ बच्चों ने बिल्कुल यहाँ पर answer कर दिया है. And I am waiting for all your responses. मैं सभी के response का wait कर रही हूँ यहाँ पर. I want everybody's response here. Yes, Vita Ananya, you were not there in the last class. Okay, no problem. You just go through the recordings और आप revise कर लीजिएगा उसको. अभी हम questions जो solve कर रहे हैं, you can attend this session, you can solve the questions here. जहाँ पर भी आपको problem है, there you can see if you are not able to answer, you can try to understand that what should have been the answer. Okay, चलिए. So bilaterally symmetrical and acoelomate animals किसके अंदर आएंगे? यहाँ पर जितने भी आपके सामने options हैं, Ctenophora, Platyhelminths, Aeschylmens और Annelida, very important to understand that आपका जो Ctenophora है, Ctenophores तो they don't show bilateral symmetry at all, right? और acoelomates हैं ये. Then Platyhelminths, yes, they are bilaterally symmetrical as well as acoelomates also. So that is why B has to be the right answer. बाकी Aeschylmens तो आपके pseudocoelomates हैं, इसे तो हम भूल ही नहीं सकते इस बात को. और Annelida, Annelida they are coelomates, bilaterally symmetrical and true coelom they do have. So that is why B has to be the right answer. जितने भी बच्चों ने यहाँ पर B answer दिया है, absolutely, absolutely correct. A big round of applause for all of you. चलिए, next question आपके सामने है, 2020 का question. और what you have to do here, you have to match the column again. आपको match करना है और यहाँ से option select कर लो, ठीक है? 6 to 5 pairs of gill slits, heterocercal caudal fin, air bladder, poison sting, trigon, cyclostomes, chondrichthyes, osteichthyes, और यहाँ पर आपके सामने आपके options दिए गए हैं. So please answer this question correctly. Just match the columns correctly. तो चलिए, column 1, column 2 को आपको यहाँ पर match करना है. और इसके लिए आपके पास है 10 सेकेंड, 10 सेकेंड्स यू ऑल हैव. ऑल राइट, ओके, जस्ट अ सेकेंड, मैं यहां पर साइड में हो जाती हूं, ठीक है? अब दिख रहा है बोर्ड बच्चों? ओके, सो एज आई कैन सी हियर, आई हैव ऑलरेडी रिसीव्ड आंसर्स फ्रॉम मोस्ट ऑफ यू. आई एम वेटिंग फॉर ऑल ऑफ योर रिस्पॉन्सेज सो दैट वी कैन डिस्कस दिस क्वेश्चन. जब तक मेरे पास सारे बच्चों के आंसर्स नहीं आते, आई डोंट फील गुड. आई वॉन्ट कि यहाँ पर 100% पार्टिसिपेशन होना चाहिए. अगर आप सेशन में बैठे हो और आपको ऐसा लग रहा है कि यू आर नॉट श्योर अबाउट द आंसर या फिर यू आर फीलिंग कन्फ्यूज, देन ऑल्सो ट्राई टू पार्टिसिपेट. At least I should see that you are participating, you are present in the class itself. That is the more important thing, bacho. You don't have to be 100% correct all the time, but you have to participate here. Aapka participation yahan par show hona chahiye. That is what I am looking for. Okay, so chaliye. Now let's match this, match these columns. So firstly, आपके सामने है 6 to 5 pairs of gill slits. So 6 to 5 pairs of gill slits. Who has got 6 to 5 pairs of gill slits out of all these? So as we can see here that your cyclostomes, they would be having 6 to 5 pairs of gill slits, जैसा कि हमने पढ़ा है. Then heterocercal caudal fin किसके पास होता है? Heterocercal मतलब ऐसा uneven. ऐसा कॉडल फिन किसके पास होता है? और दिस काइंड ऑफ होमोसर्कल कॉडल फिन, ऐसा सिमेट्रिकल कॉडल फिन किसके पास होता है, बताओ? सो यू ऑल नो, जस्ट अ सेकेंड, सो यू ऑल नो के हेट्रोसर्कल कॉडल फिन, इट इज द कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ योर कॉन्ड्रिक्थीज, राइट? हेट्रोसर्कल कॉडल फिन होता है हमारी कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर, जैसे शार्क्स वगैरह में ऐसा कॉडल फिन देखने को मिलता है, टेल फिन, राइट? देन एयर ब्लैडर,
एयर ब्लैडर किसके पास होता है? ऑस्टिक थीज के पास. दिस वी हैव स्टडीड. कॉन्ड्रिक थीज के पास तो एयर ब्लैडर होता ही नहीं है, एंड दैट्स व्हाई दे हैव टू कीप स्विमिंग कॉन्स्टेंटली. दिस इज व्हाट वी हैड डिस्कस. पॉइजन स्टिंग किसके पास होगा? ट्राइगन के पास. दैट इज व्हाई उसको हम क्या कहते हैं? स्टिंग रे. सो हियर वी हैव गॉट मैचेस, एंड लेट अस सी क्या किसके साथ मैच हो रहा है. सो ए का टू हमारे एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, सो डेफिनेटली ए हैज टू बी द करेक्ट आंसर हियर. ए ही हमारा राइट आंसर होगा. देन आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर, और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा. व्हाट यू हैव टू डू, अगेन मैच द कॉलम एंड सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन अगेन फ्रॉम द ईयर 2020. ये क्वेश्चन भी आपका 2020 का क्वेश्चन है, एंड यू कैन सी द कॉलम्स हियर एंड यू हैव टू मैच देम. यहाँ पर क्या लिखा है? ग्रेगेरियस पॉलीफेगस पेस्ट, एडल्ट विथ रेडियल सिमेट्री एंड लार्वा विथ बायोलेटरल सिमेट्री, बुक लंग्स, बायोल्यूमिनेसेंस. एंड इसके सामने आपके ऑप्शंस हैं एस्टीरियस, स्कॉर्पियन, स्टीनोप्लाना या फिर लोकस्टा. एंड हियर आर योर ऑप्शंस. नाउ लेट्स सी हु ऑल आर गिविंग द राइट आंसर्स हियर. मैच द कॉलम में एक्चुअल में आपका टाइम सेव हो जाता है अगर पहले ही क्वेश्चन में हमारा यहाँ पर मैच हो, मतलब पहले ही ऑप्शन में अगर यहाँ पर मैच हो जाए, पहला ही ऑप्शन करेक्ट मैच हो जाए, तो एक अगर हमें कोड मिल जाता है सो वी आर एबल टू आंसर इट मोर इजीली. ये एक्चुअल में यहाँ पर हियर शुड बी ए, यहाँ पर बी लिखा होना चाहिए, ये है आपका सी और ये है आपका डी. ठीक है, दिस इज लाइक दैट. सो इन दिस मैनर यू हैव टू सेलेक्ट द आंसर. चलिए सो लेट्स सी व्हाट ऑल आंसर्स वी आर रिसीविंग. ऑल राइट, सो द आंसर दैट आई हैव रिसीव्ड हियर, मोस्ट ऑफ यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. बच्चों बिल्कुल मोस्टली करेक्ट आंसर है सभी का, आई वुड से. ऑल राइट, ऐसा एक भी बच्चा नहीं है. देखो एक भी बच्चे ने यहाँ पर गलत आंसर नहीं दिया इस क्वेश्चन का. और जब ऐसा होता है कि सारे बच्चे एक ही आंसर देते हैं, सो आई एक्चुअली फील वेरी गुड क्योंकि कोई भी कंफ्यूजन नहीं हुआ किसी को. तो चलिए, ग्रेगेरियस पेस्ट वी ऑल नो बहुत ही फेमस है, ये टिड्डी, लोकस्ट, राइट, लोकस्टा. देन एडल्ट होता है रेडियल सिमेट्री के साथ और लार्वा होता है बायलेटरल सिमेट्री के साथ. ऐसा किसके अंदर? हमने उसको स्टार मार्क लगा के बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखा था. Who has got this kind of symmetry? Adult में radial और उसके बच्चे में larva में bilateral symmetry किसके अंदर होती है? हमारे echinoderms के अंदर. And echinoderm का example कौन है यहाँ पर? Asterius. Then book lungs. Book lungs, it is going to be the characteristic of, we have studied this in arthropods. Arthropods के अंदर होते हैं और arthropods का example है हमारे सामने scorpion. And then bioluminescence. Bioluminescence तो we all know Ctenophora की characteristic है और टीनोफोरा का एग्जाम्पल दिया है टीनोप्लाना. सो एज यू कैन सी ए का फोर है और ए का फोर हमारे एक ही ऑप्शन में दिया है, दैट मींस बी हैज टू बी द राइट आंसर हियर. तो चलिए अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर. अगेन मैच द फॉलोइंग ऑर्गेनिजम्स विद देयर रिस्पेक्टिव कैरेक्टरिस्टिक्स. और क्वेश्चन है आपका 2019 का, एंड यू कैन सी हियर द ऑप्शंस आर पाइला, बॉम्बिक्स, प्लूरोब्रैंकिया, टीनिया. यहाँ पर लिखा है फ्लेम सेल्स, कॉम्प्लेक्स, रेडुला, मालफीजियन ट्यूब्यूल्स. और हियर आर योर ऑप्शंस. अगेन ये आपका ए है, दिस हियर दिस इज बी, यहाँ पर सी लिखा है और यहाँ पर लिखा है आपका डी. डोंट गेट कन्फ्यूज्ड, ओके. सो इन दिस मैनर यू हैव टू मैच इट. सो एज आई कैन सी हियर, हियर यू आर सीइंग ऑल द ऑर्गेनिजम्स, ऑल द एनिमल्स, एंड यहाँ पर उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स दी हुई है. एंड लेट अस चेक हु ऑल आर गिविंग व्हाट काइंड ऑफ आंसर्स आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन. चलिए ओके, बिल्कुल बिल्कुल, डेफिनेटली I can see here the answers that I am receiving. Mostly answers बिल्कुल सही है. Yes. Okay. All right. चलिए so now if we match these, so as you can see here that pila we all know that it is a mollusk, और mollusk की एक characteristic यहाँ पर लिखी है हमारे सामने radula, मतलब जो छोटी छोटी teeth जैसे rasping organs they have. Then bombyx we all know bombyx is actually an arthropod, and arthropod की characteristic है malpighian tubules. So यहाँ पर bombyx को हम malpighian tubules से match कर देंगे, that means 4 के सामने लिख दिया है हमने B, और हियर यू कैन सी 3 के सामने हम लिख देते हैं A. देन प्लूरोब्रैंकिया,
प्लूरोब्रैंकिया इफ वी टॉक अबाउट दैट. सो प्लूरोब्रैंकिया बिलोंग्स टू टीनोफोरा. टीनोफोरा की कैरेक्टरिस्टिक ही है कोम प्लेट. सो यहाँ पर हमने सी लिख दिया. एंड देन फ्लेम सेल्स को तो हम भूल ही नहीं सकते, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. हमने पढ़ा था कि एक्सक्रीटरी कैरेक्टरिस्टिक्स सॉरी एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स विच आर प्रेजेंट इन प्लैटीहेलमिंथ्स, दैट मीन्स फ्लैट वर्म्स, वो से हम कहते हैं फ्लेम सेल्स. सो यहाँ पर डी वी हैव मैच्ड. सो इन दिस मैनर यू कैन सी ए के सामने 3 तीन ऑप्शंस में दिया हुआ है. देन बी के सामने 4 इज गिवन इन वन आंसर ओनली. सो सी हैज टू बी आवर करेक्ट आंसर. सो सी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो गया. और हम बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर. राइट हियर इन फ्रंट ऑफ यू क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग जेनेरा विद देयर रिस्पेक्टिव फाइलम. 2019 का क्वेश्चन है आपके सामने फिर से. और हियर यू कैन सी ओफ्यूरा, फाइसेलिया, पिंकटाडा, प्लानेरिया. और यहाँ पर उनकी फाइलम लिखी है मोलस्का, प्लैटीहेलमिंथ्स, इकाइनोडर्माटा और सिलेंट्रेटा. एंड हियर आर योर ऑप्शंस. यू हैव टू मैच दीज एनिमल्स विद देयर फाइलम. सो चलिए लेट अस सी व्हाट ऑल यू हैव टू से हियर. ओके All right. Yes, beta Aryan. What are you saying? You are not able to remember the examples? अच्छा, अब देखो एग्जाम्पल्स याद रखने के लिए एक ही तरीका है, इसके अलावा कोई मैजिक ट्रिक नहीं है. वी हैव एक्चुअली यूज सर्टन निमोनिक्स. निमोनिक्स के थ्रू अगर आपको वो निमोनिक्स ठीक नहीं लग रहे, आप अपने मन से कोई ऐसे निमोनिक्स या फिर फनी ट्रिक्स बनाकर ट्राई टू रिमेंबर दी एग्जाम्पल्स. वैसे हमने काफ़ी सारे निमोनिक्स यहाँ पर बनाए थे क्लास में, बट स्टिल निमोनिक्स आर समथिंग वेरी पर्सनल. किसी को कोई निमोनिक याद होता है, किसी को कोई अलग निमोनिक याद हो जाता है. सो ट्राई टू मेक योर ओन निमोनिक, या फिर जो निमोनिक्स हमने क्लास में किए हैं उन्हीं निमोनिक्स को आप एक बार गो थ्रू कीजिए. एंड प्लीज गो थ्रू देम अगेन एंड अगेन. मतलब ऐसा नहीं होगा कि आपने एक बार निमोनिक पढ़ लिया, एक बार एग्जाम्पल पढ़ लिया और आपको हमेशा के लिए वो चीज़ याद हो जाएगी. नो, यू हैव टू गो थ्रू इट अगेन एंड अगेन. आपको बार बार उसे रिवाइज करना पड़ेगा, तब ही आपको एग्जाम्पल्स याद होंगे. इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है एग्जाम्पल्स याद करने का. और एनिमल किंगडम आप देख ही रहे हो कितने एग्जाम्पल्स बार बार लिख के रिपीटेडली पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जा रहे हैं. सो दैट्स वाई यू कांट नेग्लेक्ट देम. और इसी वजह से बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप रिवीजन करते रहिए. कॉन्स्टेंट रिवीजन इज द ओनली की टू सक्सेस फ्रॉम दिस काइंड ऑफ फॉर दिस काइंड ऑफ चैप्टर. ओके, सो अब हम देखते हैं व्हाट शुड बी द करेक्ट मैचिंग. सो ओफ्यूरा, यू ऑल नो ओफ्यूरा ब्रिटल स्टार होता है. ब्रिटल स्टार बिलोंग्स टू इकाइनोडर्माटा. सो यहाँ पर लिख देते हैं 3 के सामने 1. हियर आई एम राइटिंग 1. देन फाइजेलिया, we all know Portuguese man of war, Physalia, it belongs to your Cilentrata. So yahan par main likh deti hu 2. Then pink tada is your pearl oyster and it belongs to mollusca. So yahan par 3. And then planaria, very important example of your flatworms, matlab platyhelminths. So yahan par ho gaya 4. Now you can match, you can check the correct answers from here. Jaise ki 1 ke samne 3 likha hai do options mein, theek hai. Then 2 ke samne 4 bhi do options mein likha hai, to aapko aur aage dekhna padega, check karna padega. 3 ke samne 1 is written in one option here, so that's why yahan par hamara b correct answer ho gaya. So b is the right answer here that we had to select. Then coming to the next question in front of us, 2019 का ही क्वेश्चन है. एंड द क्वेश्चन इज कंसीडर द फॉलोइंग फीचर्स, दैट इज ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, देन बायलेटरल सिमेट्री, ट्रू सीलोमेट्स विथ सेगमेंटेशन ऑफ बॉडी, एंड सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन ऑफ एनिमल ग्रुप्स विच पजेस ऑल ऑफ द अबव कैरेक्टरिस्टिक्स. ठीक है, एंड द ऑप्शंस आर गिवन हियर राइट इन फ्रंट ऑफ यू. सो फीचर्स से आपको यू हैव टू सिलेक्ट कि यहाँ पर जो भी फीचर्स लिखे हैं वो इन सारे किन ऑर्गेनिजम्स के अंदर आते हैं. ये सारे फीचर्स इनमें से किन ऑर्गेनिजम्स के अंदर, दे आर देयर इन ऑल ऑफ 3 ऑफ देम. ऑलराइट, सो लेट्स हैव अ लुक इफ आई एम रिसीविंग एनी आंसर्स येट. ओके, सो ऑलरेडी बहुत सारे आंसर्स आ चुके हैं. आई कैन सी हियर मेनी किड्स हैव ऑलरेडी रिस्पॉन्डेड फॉर दिस क्वेश्चन. वाह, वेरी फास्ट आंसर, वेरी क्विक आंसर. एंड आई ऑलवेज टेल यू
although you have to maintain your speed, you have to be fast, you have to be quick, but always make sure that you read up to option number D. Bina option D padhe koi bhi answer nahi karega yahan par, bhale hi aap kitne bhi confident ho ki A yahan par correct answer hai, lekin fir bhi option D tak read karna hi hai, because confusions ho jati hai kai bar, koi zyada appropriate answer hota hai, so you always have to select the more appropriate answer when it comes to MCQs. So now let's read the features and then match them. As I can see, बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही response दिया है. कुछ एक बच्चे यहाँ पर confused भी हो गए. So जो बच्चे यहाँ पर correct response नहीं दे पा रहे, they have to understand कि उन्होंने क्या गलती की है और कहाँ पर they are lagging. So please try to figure this out by yourself when you are not able to give the correct answer. But at least you have to response again and again. I say the same thing कि भले ही आपको surety नहीं आपके answer की, but फिर भी response तो आपको देना ही है. So now organ system level of organization, bilateral symmetry, true coelomates with segmentation of body किस फाइलम में होती है. सो फर्स्ट ऑप्शन है एनिलिडा, मोलस्का, कॉर्डेटा. जैसे ही मोलस्का आया, इस ऑप्शन को हमने कट कर दिया. क्यों? क्योंकि सेगमेंटेशन नहीं होता है मोलस्क्स के अंदर, है ना. देन एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा एंड कॉर्डेटा. क्या ये आंसर सही है? डेफिनेटली दिस इज द राइट आंसर, बिकॉज दीज आर द ओनली थ्री फाइलम. तीन फाइला जो आपको याद रखनी है जिनमें सेगमेंटेशन दिखता है बॉडी का, वो सिर्फ तीन ही फाइलम है. कौन सी? एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा एंड कॉर्डेटा. अदर देन दीज थ्री फाइलम, किसी भी दूसरी फाइलम में सेगमेंटेशन इज नॉट सीन. वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू नोट, दैट्स वाई बी हैज टू बी द करेक्ट आंसर. सो यहाँ पर बी सिलेक्ट करके हम आगे बढ़ गए, जिसमें भी देखो मोलस्का दिया था, वो ऑप्शन तो हम सिलेक्ट कर ही नहीं सकते थे. देन आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये रहा राइट फ्रॉम योर ईयर 2019, ये भी आपका 2019 से ही क्वेश्चन है. एंड द क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस सेज, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स आर ट्रू सीलोमेट्स विथ बायलेटरल सिमेट्री? एडल्ट इकाइनोडर्म्स, एस्केलमेंट्स, प्लैटीहेलमेंट्स या फिर एनिलिड्स? ट्रू सीलोमेट्स और बायलेटरल सिमेट्री भी होनी चाहिए, दैट यू हैव टू सिलेक्ट फ्रॉम हियर. चलिए, ओहो, वेरी क्विक रिस्पॉन्सेज आई एम रिसीविंग, बिल्कुल लाइटनिंग फास्ट स्पीड से, क्योंकि अभी हमने एक चीज़ें डिस्कस कर रखी है. सो बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स बच्चों, वेरी गुड, वेरी अप्रिशिएबल, एब्सोल्युटली करेक्ट रिस्पॉन्सेज यू आर गिविंग हियर. एंड एज वी नो दैट अभी हमने ये बात डिस्कस की थी कि ट्रू सीलोमेट्स और बायलेटरल सिमेट्री दोनों होनी चाहिए कैरेक्टरिस्टिक. तो देखिए, सबसे पहले एडल्ट इकाइनोडर्म्स, दे आर रेडियली सिमेट्रिकल, राइट? वी हैड जस्ट डिस्कस दिस कि ये तो होते हैं रेडियली सिमेट्रिकल, सो ये ऑप्शन तो हम नहीं सिलेक्ट कर सकते. देन एस्केलमेंट्स होते हैं सूडो सीलोमेट्स, ये ऑप्शन भी हम नहीं सिलेक्ट कर सकते. प्लैटीहेलमेंट्स होते हैं ए सीलोमेट्स, सो ये भी कैंसिल. और एनिलिड्स, दे आर बायलेटरली सिमेट्रिकल एज वेल एज दे शो द प्रेजेंस ऑफ ट्रू सीलोम, सो दैट्स वाई डी हैज टू बी द राइट आंसर हियर. एंड जितने भी बच्चों ने डी आंसर किया है यहाँ पर, बहुत बहुत बढ़िया, और बिग round of applause to all of you. So now coming to next question, which of the following animals does not undergo metamorphosis? Metamorphosis किसके अंदर नहीं होता है? और ये question है 2018 का आपके सामने. And options दिए हुए हैं earthworm, then tunicate, moth and starfish. These are the options and you have to tell does not undergo metamorphosis. Metamorphosis सभी को याद है, indirect development, ऐसा development जिसमें एक larval stage आती है बीच में, right? And वो किसके अंदर नहीं देखने को मिलता है, ये आपसे question में पूछा गया है. When development ऐसा होता है कि बीच में एक larval stage आती है which does not resemble with its adult form, तो उसे हम कहते हैं indirect development and this process is called as metamorphosis. और देखते हैं किन बच्चों को ये बात याद है. Okay. All right. Yes, definitely, Rishi, I had actually given a hint. Hint मैंने दे दी थी बहुत ही बड़ी. And okay. So as I can see, many kids have given the right answer. बिल्कुल सही answer यहाँ पर बहुत सारे बच्चों ने दिया है. कुछ एक बच्चे यहाँ पर confused हो गए हैं. Despite the hint, hint देने के बाद भी confused हो गए. Metamorphosis, I just told you what it is, but still some of you
got confused. So not undergo metamorphosis पूछा है बच्चों. So you have to understand, earthworm के अंदर कोई larval stage नहीं होती है. बाकी आपके tunicates में, moth में और starfish में, ये तीनों के अंदर ही एक larval stage आती है. And metamorphosis happens. So that is why A is the correct answer here. Earthworm. जितने बच्चों ने earthworm answer दिया, बिल्कुल ऐसे शाबाशी दे लेना खुद को. बाकी बच्चे please understand this thing that you have to remember all these details. चलिए अब आते हैं next question पे. 2018 का question है और identify the vertebrate group of animals characterized by crop and gizzard in its digestive system. Amphibia, avies, reptiles or ostichthyes. बड़ा ही आसान question पूछ लिया है ना? Yes or no? Easy. Okay, so are you finding the questions easy or difficult? अभी तक हम जो questions यहाँ पर discuss करें, previous year questions, आप latest trend देखो, आप latest pattern देखो, किस तरह के questions पूछे जा रहे हैं. 2021 से लेकर अभी तक हमने 2018 के questions discuss किए. And are you able to solve them? Yes. Okay, very good. बहुत ही बढ़िया. मैम बस एग्जाम्पल्स याद रखने में दिक्कत जा रही है. वो तो आपको देखो, अभी हमने लेटेस्ट पढ़ा है ये चैप्टर, दैट मीन्स रिसेंटली वी हैव कम्प्लीटेड. जैसे जैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करोगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें याद रह जाएंगी, क्योंकि राइट नाउ वी हैव कम्प्लीटेड द चैप्टर इन द प्रीवियस क्लास और अभी हम ये सेशन करें. दैट्स वाई मे बी मेनी किड्स माइट बी फाइंडिंग इट डिफिकल्ट, बट स्टिल इफ यू गो थ्रू इट अगेन एंड अगेन तो फिर आपको ये चीज़ भी आसान लगने लगेगी. ओके, ऑलराइट, और कोई दिक्कत? चलिए, सो नाउ यू कैन सी हियर, आपसे पूछा है क्रॉप एंड गिजर्ड. क्रॉप एंड गिजर्ड किसके डाइजेस्टिव सिस्टम में होते हैं? बर्ड्स के डाइजेस्टिव सिस्टम में. वेरी इजी क्वेश्चन. एवीज इज द करेक्ट आंसर. सी इसका करेक्ट आंसर है, जैसा कि बहुत सारे बच्चों ने यही आंसर दिया है. एंड दैट्स वाई वी आर मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन. और 2018 का क्वेश्चन आपके सामने, विच वन ऑफ दीज एनिमल्स इज नॉट अ होम्योथर्म. नॉट अ होम्योथर्म पूछा है बेटा. ओके, और ऑप्शंस दिए हैं मैक्रोपस, किलोन, कैमिलस या फिर सिटैक्यूला. व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर हियर? नॉट अ होम्योथर्म. होम्योथर्म का मतलब आप सभी जानते हैं. वेरी गुड, ऑफकोर्स होम्योथर्म मीन्स वार्म ब्लडेड एनिमल. और इनमें से कौन वार्म ब्लडेड नहीं है ये आपको यहाँ पर बताना है. सो लेट अस सी हु ऑल आर गिविंग द राइट आंसर फॉर दिस. फिर से एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया है ना. Yes, but still many of you are giving the right answer. Okay, all right, as I can see here. Okay, चलिए. So अब हम बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में. Not a homeotherm, not a warm-blooded animal पूछा है. You all know that macropus एक mammal है, camelus एक mammal है, यहाँ पर cetacula एक avies है bird, और kilone it's a reptile. So reptiles we all know they are cold-blooded, they are not warm-blooded. So that is why B has to be the right answer here. So that is why यहाँ पर हम B select कर लेंगे और बाकी सारे answers not. Okay, so I hope you all remember, macropus kangaroo hai, camelus camel hai, cetacula parrot aur kilone is your turtle. Then, agla question, important characteristics that hemichordates share with chordate is, 2017 ka question hai ye, 2017 ka question hai, what you have to tell here, characteristic jo ki hemichordate aur chordates share karte hai. और ऑप्शंस आपके सामने हैं, वेंट्रिक्युलर ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, वेंट्रल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, फैरिंग्स विथ गिल स्लिट्स, फैरिंग्स विदाउट गिल स्लिट्स या फिर एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड. एंड यू हैव टू सिलेक्ट द राइट आंसर हियर. व्हाट यू हैव टू सिलेक्ट जो कि हेमिकॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स के बीच में कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है. ओके, चलिए देखते हैं क्या रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं अभी. ओके, अभी तक एक भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है. क्या कर रहे हो बच्चों, जल्दी. यू ऑल हैव 7 seconds फॉर दिस क्वेश्चन. मतलब हाँ, 10 seconds ही रहते हैं सबके लिए, बट नाउ ओनली 4 seconds रिमेनिंग. ऑल राइट बेटा. ओके, सो एज वी कैन सी हियर, बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो गए इस क्वेश्चन में. आपसे हेमिकॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी है जो कि कॉमन है दोनों के बीच में, ठीक है. अब वेंट्रल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड, नो, कॉर्डेट्स में वेंट्रल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड तो होती ही नहीं है. देन फैरिंग्स विथ गिल स्लिट्स,
Pharyngeal gill slits, yes, definitely. This is a characteristic of all the chordates as well as hemichordates ke paas bhi pharyngeal gill slits present hote hain. So that is why B has to be the right answer here. Baki pharynx without gill slits, no. Absence of notochord, not at all. Chordates ka to characteristic hi notochord hai. So that is why B has to be the right answer here. Isme kaise confuse ho gaye itne sare bache? Try to understand the statements. Try to read the statements properly. 2017 का question आपके सामने आ गया है. फिर से diagram based, example based question है. Which among the these is correct combination of aquatic mammals? Aquatic mammals आपको select करने हैं. Dolphin, seal, trigon, whale, dolphin, seal, trigon, whale, seal या फिर seal, dolphin and sharks. Okay, let's see what answer we are receiving for this question here. 2017 का क्वेश्चन है, एक्वाटिक मैमल्स बताने हैं. ध्यान से पढ़ के आंसर देना. ओके, वेरी गुड रिस्पॉन्स, वेरी क्विक रिस्पॉन्स आई एम गेटिंग फॉर दिस. सभी बच्चों को पता है यहाँ पर, बहुत ही बढ़िया. ये जनरल बात है, बिल्कुल सभी बच्चों को यहाँ पर मालूम है कि यहाँ पर इफ दे आर आस्किंग यू अबाउट द एक्वेटिक मैमल, सो वी ऑल नो कि एक्वेटिक मैमल का एग्जाम्पल क्या है. यहाँ पर एक्वेटिक मैमल का एग्जाम्पल यहाँ पर वेल, डॉल्फिन और सील. ट्राइगन, नो. ट्राइगन अभी हमने पढ़ा था कि ये तो स्ट्रिंग रे है, दैट मीन्स इट्स अ पाइसिस. पाइसिस है, ये कॉन्ड्रिक्थीज है. शार्क भी एक कॉन्ड्रिक्थीज पाइसिस है. सो दैट्स व्हाई बी हैज टू बी द राइट आंसर. वेल, डॉल्फिन और सील ये तीनों ही मैमल्स है. ओके, सो दैट्स व्हाई बी इज द राइट आंसर. बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है. ओके, सो एज आई कैन सी द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम 2017 इन फ्रंट ऑफ आवर स्क्रीन एंड द क्वेश्चन इज इन केस ऑफ पोरीफेरेंस द स्पॉन्जोसील इज लाइंड विद फ्लैजिलेटेड सेल्स कॉल्ड एज. ये जो फ्लैजिलेटेड सेल्स हैं इन्हें क्या कहते हैं? बहुत ही फेमस, बहुत ही पॉपुलर सेल्स हैं ये तो, एवरी वन मस्ट नो दैम. ऑस्क्यूला, क्वानोसाइट्स, मेसेनकाइमल सेल या फिर ऑस्टिया. ओके, एंड एज आई कैन सी बिल्कुल सही, सबको याद होना चाहिए. तो कॉलर सेल्स, कॉलर सेल्स को हम क्वानोसाइट्स कहते हैं एंड दैट इज व्हाई बी हैज टू बी द राइट आंसर. दीज आर द फ्लैजिलेटेड सेल्स जो कि कैरेक्टरिस्टिक है अपने पॉरीफेरेंस की. सो दैट्स व्हाई बी अपना राइट आंसर है. देन आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर एंड दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम द ईयर 2016. व्हाट यू हैव टू सिलेक्ट हियर इज यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट. ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है. 2016 का क्वेश्चन. ऑल मैमल्स आर विविपेरस, ऑल साइक्लोस्टर्म्स डू नॉट पजेस जॉज एंड पेयर्ड फिन्स, ऑल रेप्टाइल्स हैव अ थ्री चेम्बर्ड हार्ट या फिर ऑल पाइसिस हैव गिल्स कवर्ड बाय एन ओपरकुलम. दीज आर दी स्टेटमेंट्स एंड आपको यहां पर से करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है विदाउट एनी एक्सेप्शन. ऑल राइट, बहुत ही बढ़िया, वाह, पहले से ही यहाँ पर आंसर आ गया है. लेकिन डी ऑप्शन पढ़े बिना तो नहीं दिया ना किसी ने आंसर. यू हैव टू रीड अप टू ऑप्शन डी, तभी यहाँ पर आंसर देना है क्योंकि कुछ बच्चों के रिस्पॉन्स बहुत क्विक आते हैं यहाँ पर. ओके, सो एज वी कैन सी हियर, वेरी गुड, वेरी गुड, एब्सोल्युटली करेक्ट रिस्पॉन्स. बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स यहाँ पर मिला इस क्वेश्चन के लिए. करेक्ट स्टेटमेंट, वी ऑल नो कि मैमल्स सारे विविपेरस नहीं होते हैं, अपना ऑर्निथोरिंकस ओविपेरस होता है ना. देन ऑल साइक्लोस्टोम्स के पास जॉज नहीं होते हैं और पेयर्ड फिन्स भी नहीं होते हैं. दिस इज ट्रू, जितने भी साइक्लोस्टोम्स हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक ही ये है कि दे डू नॉट पजेस जॉज एंड पेयर्ड फिन्स. सो दैट्स व्हाई बी हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है. रेप्टाइल्स के पास थ्री चेम्बर्ड हार्ट तो होता है लेकिन क्रोकोडाइल के अंदर नहीं होता है. दे हैव सेड ऑल रेप्टाइल्स, सो क्रोकोडाइल डज नॉट हैव थ्री चेम्बर्ड, इट हैज गॉट फोर चेम्बर्ड हार्ट. All pisces have gills covered by operculum. No, chondrichthyes के पास तो open gill slits होते, that means they are not covered by operculum. So that's why B हमारा correct है, बाकी सारे statements गलत हैं. अगला question. Right from year 2016, which one of the following characteristics is not shared by birds and mammals? Not shared पूछा है, not shared. ठीक है, बर्ड्स और मैमल्स. हमेशा मैं ये बातें हाईलाइट करती हूँ, नॉट लिखा है, करेक्ट लिखा है, इनकरेक्ट लिखा है, बिकॉज हियर इज वेयर यू पीपल मेक मिस्टेक्स. कॉमनली यहाँ पर ही बच्चे गलतियाँ करते हैं. दैट्स व्हाई आई ऑलवेज हाईलाइट दीज थिंग्स हियर. विविपेरिटी, वार्म ब्लडेड नेचर, ऑसिफाइड एंडोस्केलेटन या फिर ब्रीदिंग यूजिंग लंग्स, नॉट शेयर्ड बाय बर्ड्स एंड मैमल्स. दिस इज वॉट यू हैव टू टेल. ओके, बहुत ही आसान क्वेश्चन है. आई डोंट थिंक इसमें बहुत ज़्यादा आपको टाइम लगना चाहिए या कोई कन्फ्यूजन होनी चाहिए. बर्ड्स और मैमल्स के बीच में कौन सा फीचर कॉमन नहीं है? यस, ओके, सो एज आई कैन सी हियर
वेरी गुड, एब्सोल्युटली करेक्ट. अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल ऑफ यू. एज यू ऑल नो कि आपके बर्ड्स और मैमल्स के बीच में विविपैरिटी का फीचर कॉमन नहीं है. विविपैरिटी दैट मीन्स आपके मैमल्स तो दे गिव बर्थ टू यंग वंस एक्सेप्ट ऑर्निथोरिन्कस एंड एकिना, बट आपके बर्ड्स दे आर ऑल ओवीपैरस, ओवीपैरस होते हैं वो सब. सो दैट इज वाई वी वुड से दैट ये जो फीचर है दिस इज नॉट शेयर्ड बिटवीन योर बर्ड्स एंड मैमल्स. अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर, और ये क्वेश्चन है आपका 2016 से. और क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, विच ऑफ द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑलवेज होल्ड्स ट्रू फॉर द करेस्पॉन्डिंग ग्रुप ऑफ एनिमल्स. ऑलवेज होल्ड्स ट्रू लिखा है, ठीक है, इस बात को ध्यान से पढ़ो और फिर स्टेटमेंट्स रीड करने हैं. पजेस अ माउथ विथ एन possess a mouth with an upper and lower jaw. ये characteristic है कॉर्डेटा का, थोड़ा सा वो बीच में आ गया है word. Then three-chambered heart with one incompletely divided ventricle. ये characteristic है reptilia की. Cartilaginous endoskeleton, chondrichthyes में होता है, या फिर viviparous, mammalia होते हैं. ये इस तरह से आपको दिया हुआ है. And without exception, you have to select that option which always holds true. और यही बातें अभी हमने कुछ देर पहले भी डिस्कस की है, yes or no. ये सारे points हमने कहीं ना कहीं अभी पिछले questions में discuss कर लिए, so we should not spare much time to this question. And as I can see, you are also answering the correct, बिल्कुल correct statements अभी ने select कर लिया है यहाँ पर. So we all know which always holds true अगर आपसे पूछा है. So you all know that if we talk about your chordata, so chordata के अंदर हमेशा ज़रूरी नहीं है कि upper and lower jaw हो, जैसे कि agnatha है, they do not hold jaws at all. So ये statement true नहीं है हमेशा. Then three-chambered heart, reptilia के अंदर always it's not true because अपने crocodile के पास तो four-chambered heart होता है, so ये भी हमेशा सच नहीं है. Then cartilaginous endoskeleton chondrichthyes में, yes definitely this is the characteristic feature of chondrichthyes only कि उनके पास cartilaginous endoskeleton होता है, so that's why C has to be the right answer here. Then viviparous हमेशा नहीं होते mammals, ornithorhynchus और echidna they lay eggs also, so that's why हमारा C answer correct है. जितने भी बच्चों ने बहुत ही जल्दी से यहाँ पर C answer दिया, बिल्कुल सही. Then, which of the following features is not present in your phylum Arthropoda? Not present पूछा है बेटा, not present in Arthropoda. और options दिए आपको, Parapodia, jointed appendages, chitinous exoskeleton, या फिर metameric segmentation. And what you have to tell here, you have to tell which of the following features is not present in phylum Arthropoda. 2016 का क्वेश्चन है ये, एंड यू हैव टू सेलेक्ट द राइट आंसर हियर. ऑलराइट, सो लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. ऑलराइट, एज आई कैन सी मोस्टली द रिस्पॉन्सेज दैट वी आर रिसीविंग हियर दे आर एब्सोल्युटली करेक्ट. ऑलराइट, ओके, बिल्कुल सही. सो देखिए, वी ऑल मस्ट अंडरस्टैंड, वी ऑल मस्ट रिमेंबर कि अगर आर्थ्रोपॉड्स की बात होती है तो आर्थ्रोपोडा नाम ही उनका इसलिए क्योंकि उनके पास जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं. काइटिनस एक्सोस्केलेटन का प्रेजेंट उनकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर है. देन सेगमेंटेशन भी वो शो करते हैं, वी कैन से दैट दे हैव मेटामेरिक सेगमेंटेशन. बट व्हेन इट कम्स टू पैरापोडिया, पैरापोडिया इज नॉट अ फीचर विच इज शोन बाय आर्थ्रोपॉड्स. दिस इज समथिंग दैट वी हैड स्टडीड इन एनिलिड्स, जो हमारे एक्वेटिक एनिलिड्स होते हैं उनके पास प्रेजेंस होता है पैरापोडिया का फॉर स्विमिंग. देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, बॉडी हैविंग मेशवर्क ऑफ सेल्स इंटरनल कैविटीज लाइंड विथ फूड फिल्टरिंग फ्लैजिलेटेड सेल्स एंड इनडायरेक्ट डेवलपमेंट आर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फाइलम. जैसे ही ये वर्ड आ गया यहाँ पर कि एक बॉडी कैविटी है जो कि फ्लैजिलेटेड सेल्स से लाइंड है, यहीं पर सब समझ गए कहाँ पर कि यहाँ पर किसकी बात चल रही है. यस, अभी हमने कुछ देर पहले डिस्कस किया था. Absolutely, very good. They are talking about the choanocytes or collar cells. और collar cells हमारे किसके पास होते हैं? Porifera के पास. So that's why D is the right answer here. बिल्कुल done and dusted in few seconds. And now moving towards the next question from the year 2015. And the question in front of you is metagenesis refers to. हमने कुछ देर पहले discuss किया था एक question में metagenesis क्या होता है. अब आपको बताना है इसमें से correct statement. That occurrence of drastic change in form during post-embryonic development
या फिर प्रेजेंस ऑफ अ सेगमेंटेड बॉडी एंड पैथोजेनेटिक मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, प्रेजेंस ऑफ डिफरेंट मॉर्फिक फॉर्म्स या फिर ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन बिटवीन एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल फेजेस ऑफ ऑर्गेनिज्म. जस्ट नाउ वी हैड डिस्कस दिस बिफोर सम टाइम ओनली, कुछ देर पहले हमने डिस्कशन किया था. यस एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल सही. Everyone remembers metagenesis. Metagenesis is actually alternation of generation between asexual and sexual forms. So, abhi humne iska example bhi dekha tha. Obelia is the example. Then coming to agla question. Agla question aapki screen par ye raha. Aur question hai from the year. The question is from the year 2015. Aur question kya hai? A jawless fish which lays eggs in fresh water and whose एमोसीड्स, दैट मीन्स उसका जो लार्वा है आफ्टर मेटामॉर्फोसिस रिटर्न्स टू द ओशन इज, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है नियोमिक्सिन, पेट्रोमाइजन, एप्टाट्रेटस या फिर मिक्सिन. दीज आर द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू. डायरेक्ट एनसीईआरटी में ये बातें दे रखी है एंड यू हैव टू रिमेंबर दिस. बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है अपने एनसीईआरटी का. सो लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर. क्या आंसर यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं? ऑलराइट, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. ओके, सम मिक्स्ड आंसर्स आल्सो आई एम रिसीविंग, थोड़े मिक्स्ड आंसर्स भी आ रहे हैं. नो प्रॉब्लम, चलिए डिस्कस करते हैं इसको. सो यू ऑल मस्ट रिमेंबर कि पेट्रोमाइजन इज द करेक्ट आंसर हियर. पेट्रोमाइजन के जो लार्वा होते हैं उसे हम कहते हैं एमोसीट्स लार्वा एंड दे एक्चुअली ले एग. ये एक जॉलेस फिश है, ये तो सभी को पता होना चाहिए. एंड इट लेज एग्स इन फ्रेश वाटर. फ्रेश वाटर में जाकर ये एग्स ले करते हैं, वहाँ पर दे हैच एंड एमोसीट्स लार्वा होते हैं और फिर मेटामॉर्फोसिस होने के बाद वो फिर से ओशन में चले जाते हैं. दे रिटर्न बैक टू द ओशन. ये फिनोमेना देखने को मिलता है हमारे पेट्रोमाइजन में. वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल. ठीक है, सो नाउ Alright, so the next question is from the year 2015 in front of us and बहुत बार repeat हो चुका है ये. Which of the following animals is not viviparous? And we all must remember कि इनमें से viviparous कौन नहीं है. So definitely platypus is not viviparous. This is something to remember forever. हमेशा के लिए याद रख लो कि platypus जो है वो viviparous mammal नहीं है. The next question in front of you is from the year 2015 again and the question is which of the following characteristics is mainly responsible for diversification of insect on land. Okay, and the options in front of you are exoskeleton, eyes, segmentation या फिर bilateral symmetry. And what they are asking you कि जो diversification है insects का land पे इतना ज़्यादा, इनमें से कौन सी characteristic उसके लिए मेनली रिस्पॉन्सिबल है. दिस इज वॉट यू हैव टू टेल. एंड एज वी कैन सी द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू आर एक्सोस्केलेटन, आई सेगमेंटेशन एंड बायलेटरल सिमेट्री. एंड द करेक्ट आंसर दैट आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन इज डेफिनेटली ओके. सो मोस्ट ऑफ यू आर गिविंग ए एज द राइट आंसर एंड डेफिनेटली ए इज द राइट आंसर हियर. जो एक्सोस्केलेटन होता है दैट हैपन्स टू बी वेरिएबल इन ऑल दीज आर्थ्रोपॉड्स एंड दैट इज वाई उसकी वजह से दे आर एबल टू शो सच वेराइटी ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स. देन आफ्टर दैट सिलेक्ट द टैक्सॉन मेंशन्ड that represents both marine and freshwater organisms or species. And this question is from 2014. What you have to tell? You have to tell which represents marine as well as freshwater forms. Echinoderms, Ctenophora, Cephalochordata या फिर Cnidaria आपके सामने options हैं. And let's see who is giving the right answer for this question. All right, many of you actually, I must say. Very good. Absolutely. So as I can see, many of you are giving the right answer for here. So we must discuss the answer that agar baat chal rahi hai yahan par marine aur freshwater dono hi kaun si species hai isme se. So echinoderms exclusively marine hai. Ctenophora exclusively marine. Cephalochordata also, they all are exclusively marine. But jo Cnidaria hai, they can be found in fresh water also and marine water also. Jaise ki aapke Hydra hai, they are found in fresh water as well. So that's why Cnidaria has to be the right answer. Jin bachcho ne Cnidaria answer kiya, very good. Then to 2014 ka ek aur question, Planaria possesses high capacity of. बहुत फेमस एग्जाम्पल है प्लानेरिया. थोड़ी देर पहले भी हमने डिस्कस किया था. प्लानेरिया इज एन एग्जाम्पल ऑफ प्लैटीहेलमिंथ्स एंड इट हैज गॉट हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन
यस, एवरीवन कैन अग्री विद दिस, रीजनरेशन की हाई कैपेसिटी होती है. वेरी गुड, एब्सोल्युटली. सो नाउ कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन हियर, एंड द क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस इज अ मरीन कार्टिलेजिनस फिश दैट कैन प्रोड्यूस इलेक्ट्रिक करंट इज 2014 का क्वेश्चन, एंड द क्वेश्चन इज आस्किंग यू कार्टिलेजिनस फिश जो कि इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करती है. हमने डिस्कस किया था कुछ देर पहले ही, दैट मीन्स पिछले कुछ क्वेश्चंस में हमने ये डिस्कस किया था कि जो आपकी ट्राइगन है ये स्टिंग रे है, दैट मीन्स इट हैज अ पॉइजनस स्टिंग. वाइल ऑन द अदर हैंड इफ यू टॉक अबाउट टॉर्पीडो, सो टॉर्पीडो इज दैट कार्टिलेजिनस फिश जो कि इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस कर सकती है. बाकी प्रिस्टिस आपकी सॉ फिश होती है, and scolodon is the dog fish. So torpedo is the one which produces electric current, so that's why B we will have to select. Okay, now coming to next question in front of you, and the question is which of the following are correctly matched with respect to their taxonomic classification. Okay, and the options are housefly, butterfly, tsetse fly, silverfish, insecta. Spiny anteater, sea urchin, sea cucumber, echinodermata. Flying fish, cuttlefish, silverfish, pisces, centipede, millipede, spider, scorpion, insecta. You have to select the right option here. Okay, and let's see who all are giving what answers for this. All right, as I can see here, answer jaldi se bachcho ne padh ke bilkul turant answer yahan par bhej diya hai. All right. मैम प्लीज गिव अस मोर टाइम. देखो ऐसे क्वेश्चंस जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, सिर्फ उन्हीं में आई एम टिकिंग द आंसर्स क्विकली, अदरवाइज तो आई एम गिविंग यू 10 सेकेंड्स फॉर ईच क्वेश्चन. बच्चों 10 सेकेंड्स तो आपको मिनिमम मिल ही रहे हर क्वेश्चन के लिए. येस और नो, येस यू हैव टू मेंटेन दैट स्पीड ऑल्सो ना, आपको स्पीड भी मेंटेन करने की आदत अभी से डालनी है. सो नाउ if we want to match the following, so what you will have to, how you will be matching, first of all housefly, butterfly, tsetse fly or silverfish, these all belong to insecta. This is absolutely true. Silverfish padh ke humne ye baat discuss ki thi animal kingdom jab hum padh rahe the tabhi, ki silverfish bahut popular example hai jo de diya jata hai aapko confuse karne ke liye. Silverfish is not a fish, it's an insect. So A is the right answer here. Baki yahan pe dekho kya kya abrupt diya hua hai. Spiny anteater, sea अर्चिन और सी क्यूकम्बर, ये सब आपके इकाइनोडर्म. स्पाइनी एंटीटर कहाँ से आपका इकाइनोडर्म हो गया. देन फ्लाइंग फिश, कटल फिश और सिल्वर फिश, यहाँ पर देखो जानबूझ के सिल्वर फिश दे दिया है. कटल फिश मोलस्क है, फ्लाइंग फिश आपकी ऑस्टिक्थीज है, सिल्वर फिश आपका इंसेक्ट है. पाइसिस लिखा हुआ है, बिल्कुल गलत. सेंटीपीड, मिलीपीड, स्पाइडर, स्कॉर्पियन, ये सब इंसेक्ट आपको बिलोंग नहीं करते. सो दैट इज वाई ए इज द राइट आंसर हियर. ए हैज टू बी अवर करेक्ट आंसर. देन कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने है from the year 2013, and the question is which group of animals belong to the same phylum. Same phylum ke aapko select karna hai yahan par, and 2013 ka question hai. Prawn, scorpion, locusta, sponge, sea anemone, starfish, malarial parasite, amoeba and mosquito, earthworm, pinworm, tapeworm. This you have to select, you have to select the same phylum. Inme se same phylum ko kaun belong karta hai. Okay, so let's see what all answers we are receiving for this question, and I am expecting ki aap bilkul sahi answer de is question ke liye, kyunki this is something very very important to remember. Bahut important question hai. इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं. आप देखो एनिमल किंगडम से दीज काइंड ऑफ एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चंस आर आस्क्ड सो फ्रीक्वेंटली. अभी तक आपको ये बात समझ में आ ही गई होगी, राइट. सो नाउ लेट्स डिस्कस द आंसर. अगर सेम फाइलम की यहाँ पर बात की जाए, सो सबसे पहले अर्थवर्म, पिनवर्म और टेपवर्म, क्या ये एक फाइलम को बिलोंग करती है? नो. अर्थवर्म एनिलिड है, जबकि आपकी टेपवर्म प्लैटीहेलमिंथस है, दैट मीन्स फ्लैटवर्म है. देन मलेरियल पैरासाइट, अमीबा और मस्क्यूटो, बिल्कुल ही एब्रप्ट है यहाँ पर. मस्क्यूटो आपका आर्थ्रोपॉड है, बाकी सब तो हमारे पिछले क्लासिफिकेशन में हम पढ़ चुके हैं. देन स्पॉन्ज, सी एनिमोन एंड स्टारफिश, डेफिनेटली नॉट. पॉरीफर है, बाकी आपका ये इकाइनोडर्म है, एंड देर आर डिफरेंट एग्जाम्पल्स गिवन हियर. देन प्रॉन्स, स्कॉर्पियन और लोकस्टा. प्रॉन्स, स्कॉर्पियन एंड लोकस्टा
बिल्कुल बेशक, दे ऑल बिलोंग टू योर फाइलम आर्थ्रोपोडा, दे ऑल बिलोंग टू आर्थ्रोपोडा, सो दैट्स व्हाई ए हैज टू बी आवर आंसर हियर, फाइलम आर्थ्रोपोडा को, प्रॉन स्कॉर्पियन और आपका लोकस्टा तीनों ही बिलोंग करते हैं। देन अगला क्वेश्चन है आपके सामने बच्चों 2013 का, और क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू इज मैच द नेम ऑफ एनिमल इन कॉलम वन विथ वन कैरेक्टरिस्टिक्स इन कॉलम टू एंड the phylum or class in column 3 to which it belongs. Okay, and here you can see ये आपका column 1 है जिसमें Limulus, Adamsia, Petromyzin और Ichthyophis दिया है. column 2 है जिसके अंदर लिखा है body covered by chitinous exoskeleton. column 3 में Pisces है. then Adamsia में radially symmetrical है. column 3 में Porifera लिखा है. then Petromyzin ectoparasite है. कॉलम 3 में एनसाइक्लोस्टोमा लिखा है. इक्थियोफिस टेरेस्ट्रियल है और रेप्टिलिया को बिलोंग करता है. दिस इज रिटन इन कॉलम 3. सो इफ वी मैच ऑल दीज थिंग्स, सो लेट्स सी व्हाट आंसर यू ऑल विल गिव. इस क्वेश्चन के लिए क्या आंसर आप सभी बच्चे दे रहे हैं, लेट मी सी. ऑल राइट, सो मोस्टली द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन दे आर एब्सोल्युटली करेक्ट. बिल्कुल सही, मोस्टली आंसर यहाँ पर करेक्ट आया इस क्वेश्चन के लिए. और अगर हम बात करें लिम्यूलस की, सो लिम्यूलस के सामने लिखा है कि इसकी बॉडी कवर होती है काइटिनस एक्सोस्केलेटन से और लिम्यूलस बिलोंग करता है पाइसिस को. बिल्कुल गलत, आर्थ्रोपॉड है, ये गलत हो गया. देन एडम्शिया रेडियल सिमेट्री शो करता है और पोरिफेरा को बिलोंग करता है, बिल्कुल भी नहीं, इट बिलोंग्स टू योर सिलेंट्रेटा. पेट्रोमाइजन एक्टोपैरासाइट है, दैट्स ट्रू. एंड एनसाइक्लोस्टोमाटा है, दैट इज ऑल्सो करेक्ट. सो सी हैज टू बी द राइट आंसर. देन इक्थियोफिस के सामने रेप्टीलिया लिखा हुआ है, बिल्कुल नहीं, इट्स एन एम्फीबियन. सो दैट्स वाई सी हैज टू बी द राइट आंसर. देन आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर आपके सामने, ये रहा. एंड दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज फ्रॉम 2013 एंड द क्वेश्चन इज वन ऑफ द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ फाइलम आर्थ्रोपोडा इज पफर फिश, फ्लाइंग फिश, कटल फिश या फिर सिल्वर फिश. अभी डिस्कस किया था ना, ये मार्क कर दूं. यस, सो वी ऑल नो दैट सिल्वर फिश. यस, सिल्वर फिश की बात हुई थी ना बच्चों अभी. सो सिल्वर फिश बिलोंग्स टू आर्थ्रोपोडा. सिल्वर फिश को तो हम अब भूलेंगे ही नहीं कभी भी. सिल्वर फिश बुक्स के बीच में एक ऐसा छोटा सा इंसेक्ट होता है, उसको आप देखोगे तो थोड़ा सा वो फिश से रिजेंबल करता है, उसका शेप और उसका टेक्सचर, शायद इसीलिए उसको सिल्वर फिश कॉमनली कहा जाता है, लेकिन इट्स एन इंसेक्ट. ओके, देन अगला क्वेश्चन है द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ क्लास रेप्टीलिया आर. 2013 का क्वेश्चन है, विदाउट एक्सेप्शन सेलेक्ट करना है इसमें से स्टेटमेंट आपको. एंड ऑप्शंस आर बॉडी कवर्ड विथ मॉइस्ट स्किन, फ्रेश वाटर एनिमल्स विथ बोनी एंडोस्केलेटन, मतलब आगे का स्टेटमेंट आप खुद रीड कर लीजिए. देन मरीन एनिमल्स विथ कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन, बॉडी कवर्ड विथ प्लेकोइड स्केल्स, बॉडी कवर्ड विथ ड्राई कॉर्निफाइड स्किन, स्केल्स ओवर द बॉडी आर एपिडर्मल एंड दे डू नॉट हैव एक्सटर्नल ईयर्स. Now we have to select the right answer for reptilia. बाकी statements आप जब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा that they are quite abrupt. है कि नहीं? Yes, definitely, very good. Ma'am, option D तक पढ़ के ही answer दिया है, बहुत अच्छी बात है. यही तो मैं चाहती हूँ कि आप option D तक पढ़ो. और इस क्वेश्चन में तो ऑप्शन डी तक आपको पढ़ना ही पड़ेगा, और कोई ऑप्शन है भी नहीं आपके पास, बिकॉज ऑप्शन डी इज द राइट ऑप्शन. जिन बच्चों ने ऑप्शन डी कहा है, बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर बाकी आप देखो पहले में स्टेटमेंट में क्या दिया है, बॉडी कवर्ड विथ मॉइस्ट स्किन, यहीं पर बात खत्म हो जाती है. डिवॉइड ऑफ स्केल्स, बिल्कुल भी रेप्टाइल्स की कैरेक्टरिस्टिक ही नहीं है ये. देन फ्रेश वाटर एनिमल्स होते हैं ये, बोनी एंडोस्केलेटन, एयर ब्लैडर वगैरह नहीं. मरीन एनिमल्स होते हैं कार्टिलेज एंडोस्केलेटन, प्लेकोइड स्केल्स नो. देन बॉडी कवर्ड विथ ड्राई कॉर्निफाइड स्केल्स, येस, स्केल्स ओवर द बॉडी, दे आर एपिडर्मल, ट्रू, एंड दे डू नॉट हैव एक्सटर्नल ईयर्स. ऑल दीज कैरेक्टरिस्टिक्स आर एब्सोल्युटली ट्रू, एंड दैट इज वाई डी इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. ओके, अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रॉम द ईयर 2013 अगेन, और क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप्स ऑफ एनिमल्स रिप्रोड्यूसेस ओनली बाय सेक्सुअल मीन्स, सिर्फ सेक्सुअल मीन्स इनमें से किस ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है. एंड द ऑप्शंस आर निडेरिया, पोरिफेरा, प्रोटोजोआ या फिर टीनोफोरा. दीज आर द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ अस, निडेरिया, पोरिफेरा, प्रोटोजोआ या फिर टीनोफोरा. ओके, एंड लेट अस सी व्हाट ऑल यू हैव टू टेल फर्स्ट. ऑल राइट, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन है बेटा,
एनसीईआरटी में ये दिया भी हुआ है, तो आपको बिल्कुल याद होना ही चाहिए. ओके, एंड व्हाट दे आर आस्किंग यू, दे आर आस्किंग यू कि सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके अंदर होता है, और इफ वी टॉक अबाउट asexual represented, that has to be absent in this organism. And you all must remember, in NCERT we have studied this, that tenophora ke andar asexual reproduction is absent. Asexual reproduction nahi hota hai, only sexual means of reproduction is there. That's why D has to be the right answer for this question. Okay, and jin bachcho ne D answer kiya hai yahan par, absolutely correct. बिल्कुल अपने आप को शाबाशी देनी आपको. अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर. 2013 का ही क्वेश्चन है, और क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स इज करेक्टली मैच्ड विद इट्स कैरेक्टरिस्टिक एंटी टैक्सोन. ऑलराइट, एंड एनिमल उसकी कैरेक्टरिस्टिक और उसका टैक्सोन यहाँ पर लिखा है. फर्स्टली मिलीपीड के सामने लिखा है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड इसमें होती है, और एरेक्निडा को ये बिलोंग करता है. देन सी एनिमोन के सामने लिखा है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है ये, और निडेरिया है ये. देन सिल्वर फिश, पेक्टोरल और पेल्विक फिन्स होते हैं इसमें, कॉर्डेटा को बिलोंग करती है. देखो सिल्वर फिश का फिर नाम आ गया हमारे सामने. डक बिल्ड प्लैटिपस ओवीपैरस है और मैमेलिया को बिलोंग करता है. ये भी फिर से बार बार रिपीट हो रही है चीजें. डक बिल्ड प्लैटिपस ओवीपैरस है और मैमेलिया को बिलोंग करता है. ये बात अभी तक हम सभी समझ चुके हैं. और यहाँ से जब हमको करेक्टली मैच पेयर सिलेक्ट करना है, सो ऑब्वियसली वी विल सिलेक्ट डी ओवर हियर ओनली. डी ही यहाँ पर करेक्टली मैच्ड है, क्योंकि ऑर्निथोरिंकस दैट मीन्स डक बिल्ड प्लैटिपस ही वो मैमल है जो कि ओवीपैरस है, एग्स ले करता है, और बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुका है अब तो ये हमारे सामने क्वेश्चंस की दुनिया में. ऑलराइट, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन फ्रंट ऑफ अस फ्रॉम द ईयर 2012, एंड द क्वेश्चन इज इन विच वन ऑफ द फॉलोइंग द जीनस नेम इट्स टू कैरेक्टर्स एंड इट्स फाइलम आर नॉट करेक्टली मैच्ड. ओके, आर नॉट करेक्टली मैच्ड, वेयर एज द रिमेनिंग थ्री आर करेक्ट. नॉट करेक्टली मैच बताना है आपको. यहाँ पर लिखा है पाइला, एस्टीरियस, साइकन, पेरीप्लैनेटा, एंड ये उनकी दो दो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं. पाइला की दो कैरेक्टरिस्टिक्स, बॉडी सेगमेंटेड मोलस्का, माउथ विथ रेडुला. एस्टीरियस स्पाइनी स्किन इकाइनोडर्म, वाटर वास्कुलर सिस्टम. साइकन पोर बेरिंग पोरीफेरा, कैनाल सिस्टम. पेरीप्लैनेटा जॉइंटेड अपेंडेजेस, दैट इज आर्थ्रोपॉड, एंड इट हैज गॉट काइटिनस एक्सोस्केलेटन. ये आपके सामने दो दो कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे हैं. क्या सिलेक्ट करना है? नॉट करेक्टली मैच पेयर यू हैव टू सिलेक्ट. एंड दिस कैरेक्टरिस्टिक ऑल्सो वी हैड डिस्कस्ड इन वन ऑफ आवर प्रीवियस क्वेश्चंस. सो आई होप ऑल ऑफ यू आर गोइंग टू बी द राइट गोइंग टू गिव द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. सभी इसका राइट आंसर देंगे. दिस इज वॉट आई एम एक्सपेक्टिंग हियर. यस, एब्सोल्यूटली करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर आई एम रिसीविंग हियर. ओके, वेरी गुड. So, as you all can see, that A has to be the right answer here. Not correctly matched, अगर पूछा है यहाँ पर, A जितने भी बच्चों ने answer किया है, बिल्कुल सही है, mostly A ही answer यहाँ पर receive हुआ है. Because Pyla एक mollusk है, और mollusk में हमने पढ़ा था कि body is not segmented, right? So, that's why A has to be the right answer here. It is not correct. Then, आते हैं अगले question पर. And this question in front of us is, Which one of the following animals? Again, 2012 का question है, and पूछा गया है which of the following pairs of animals are similar to each other pertaining to the features stated against them? Pteropus, Ornithorhynchus, viviparity show करते हैं. Garden lizard, crocodile का heart 3 chambered होता है. Ascaris and Cyclostomata, metamoric segmentation show करती है. या फिर seahorse और flying fish, cold blooded. That means poikilotherms है. And the question in front of you is quite easy. Bhale hi example based questions hai, but still you must remember these are very very basic things, right? These things we have been discussing since a long time. Aur aapko yahan par kya batana hai? You have to select the following pairs of animals which are similar to each other pertaining to the features stated against them. And as we can see here, let's have a look at the question. To dekhiye, first of all, if we talk about Pteropus, Ornithorhynchus,
दोनों विविपैरिटी नहीं शो करते, ऑर्निथोरिंकस ओविपैरस है, बहुत बार हमने डिस्कस कर लिया है। देन गार्डन लिजर्ड और क्रोकोडाइल, दोनों के पास 3 chambered नहीं होता है हार्ट, क्रोकोडाइल के पास 4 chambered हार्ट होता है। देन एस्करिस और एनसाइक्लोस्टोमा, दे डू नॉट शो मेटामेरिक सेगमेंटेशन, इन दोनों के पास मेटामेरिक सेगमेंटेशन नहीं होता है। वी नो दैट एस्करिस राउंड वर्म है ये। देन सी हॉर्स और फ्लाइंग फिश, सी हॉर्स एंड फ्लाइंग फिश दे बोथ बिलोंग टू योर पाइसिस, दोनों ही पाइसिस है और पाइसिस दे आर कोल्ड ब्लडेड, पोइकिलोथर्म्स होती है ये। दैट मीन्स डी इज द राइट आंसर हियर, और जितने भी बच्चों ने यहाँ पर डी ऑप्शन तक पढ़ के सही आंसर दिया है, बिल्कुल करेक्ट। देन कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड व्हाट दे आर आस्किंग यू हियर इज दैट, ऑलराइट, विच ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरीज ऑफ एनिमल्स इज करेक्टली डिस्क्राइब्ड विथ नो सिंगल एक्सेप्शन इन इट। Okay, which of the following categories of animals is correctly described with no single exception? एक भी exception के बिना 2012 में ये पूछा है, जल्दी से you have to answer. All reptiles possess scales, have 3 chambered heart and are cold blooded. All bony fishes have 4 pairs of gills and operculum on each side. All sponges are marine and have collared cells. या फिर all mammals are viviparous and possess a diaphragm for breathing. These are the options in front of you. बिल्कुल एक भी exception के बिना आपको select करना है correct answer. Okay, और ये बातें फिर से, again I'm saying इतनी बार repeat हो चुकी है ये बातें, फिर से हमारे सामने आ गई है same चीज़. So now let's see who all are giving, what kind of answers I am receiving here for this question. All right. ओके, सो चलिए, जो आंसर्स यहाँ पर रिसीव हुए हैं मिक्सड आंसर्स हैं। आई वाज एक्सपेक्टिंग 100% एक्यूरेसी के साथ इसका आंसर आएगा, बट स्टिल सम किड्स गॉट कंफ्यूज्ड। अभी हमने बात की थी कि सारे रेप्टाइल्स के अंदर 3 chambered हार्ट नहीं होता है ना, अपने क्रोकोडाइल के पास 4 chambered है। ऑल द बोनी फिशेज, जितने भी बोनी फिशेज हैं उनके अंदर 4 pairs ऑफ गिल्स होते हैं और एक ओपरक्यूलम होता है ऑन ईच साइड। येस, दिस इज ट्रू। जिन्होंने ये वर्ड स्किप कर दिया यहाँ पर, बोनी फिशेज मतलब ऑस्टिक थीज के बारे में पूछा गया है। ऑस्टिक थीज में तो सभी के पास ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। अगर सिर्फ पाइसिस लिखा होता यहाँ पर तब आप कहते कि ये जो ऑप्शन है ये गलत है ना, लेकिन ये जो बी स्टेटमेंट है, दिस इज ट्रू फॉर बोनी फिशेस, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। अगर सिर्फ पाइसिस लिखा होता और लिखा होता कि सारी पाइसिस के पास ओपरकिलम होता है, तब हम कहते कि नहीं, कॉन्ड्रिक थीज के पास नहीं होता, बट हियर दे आर टॉकिंग अबाउट ऑस्टिक थीज, सो बी इज करेक्ट स्टेटमेंट हियर, नो, सो डोंट गेट कन्फ्यूज लाइक दिस। सो ऑल स्पॉन्जेस मरीन नहीं होते हैं, दिस वी नो, और सारे मैमल्स विविपैरस नहीं होते हैं, दिस ऑल्सो वी नो, सो बी इज करेक्ट विदाउट एनी एक्सेप्शन। बी जितने भी बच्चों ने दिया है बिल्कुल एब्सोल्यूटली करेक्ट, वेरी गुड। ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉट विल यू लुक फॉर टू आइडेंटिफाई द सेक्स ऑफ द फॉलोइंग, एंड 2011 का क्वेश्चन है ये। ओके, एंड वॉट आर द ऑप्शंस, लेट्स सी, फीमेल एस्करिस शार्पली कर्व्ड पोस्टीरियर एंड, मेल फ्रॉग अ कॉपुलेटरी पैड ऑन द फर्स्ट डिजिट ऑफ द हाइंड लिम, या फिर फीमेल कॉकरोच एनल सर्काई उसके अंदर होता है, या फिर मेल शार्क के अंदर क्लास्पर्स होते हैं विच आर बोन ऑन द पेल्विक फिन, एंड दीज आर द ऑप्शंस विच यू विल, विच ऑफ दीज यू विल सिलेक्ट इफ यू हैव टू आइडेंटिफाई द सेक्स ऑफ द फॉलोइंग। ओके, सो लेट्स सी व्हाट ऑल आंसर्स वी आर रिसीविंग फॉर हियर, फॉर दिस क्वेश्चन हियर, और आपको सिलेक्ट करना है करेक्ट स्टेटमेंट। ये बातें हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, आपको ध्यान से पढ़ना है दैट कौन सा स्टेटमेंट यहां पर आपको सही नहीं लग रहा है। ओके, चलिए, ऑल राइट, सो ये बात हमने पढ़ी है ध्यान से बच्चों, जब हम पढ़ रहे थे कॉन्ड्रिक थीज, आपको याद होना चाहिए कॉन्ड्रिक थीज में हमने पढ़ा था दैट मेल शार्क्स जो होते हैं उनके पास क्लास्पर्स होते हैं कि नहीं पेल्विक फिन पे, सो दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट। बाकी अगर हम बात करें ए स्टेटमेंट की, बहुत सारे बच्चों ने ये भी स्टेटमेंट कहा है, रिमेंबर फीमेल एस्करिस जो होती है उसका शार्पली कर्व्ड, ऐसा शार्पली कर्व पोस्टीरियर एंड उसके अंदर नहीं होता है, ये मेल के अंदर होता है। ये जो कैरेक्टरिस्टिक लिखी है दिस इज फॉर मेल, सो ये स्टेटमेंट गलत है। मेल फ्रॉग के अंदर कॉपुलेटरी पैड होता है उसके हाइंड लिम में, नो, एक्चुअली मेल फीमेल दोनों फ्रॉग्स के अंदर उनके फोर लिम्स पे दीज पैड्स आर फाउंड, सो दैट इज ऑल्सो नॉट करेक्ट। देन फीमेल कॉकरोच में एनल सर्काई,
दोनों ही मेल फीमेल के अंदर एनल्स सर्काय होते हैं. सो दैट्स व्हाई ये तीनों स्टेटमेंट्स गलत हो गए. डी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो गया. जितने भी बच्चों ने डी स्टेटमेंट सेलेक्ट किया, वेरी गुड, एब्सोल्युटली करेक्ट. अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ईच वन ऑफ देम, दोज हु हैड सेलेक्टेड दैट ऑप्शन. अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे. 2011 का ही क्वेश्चन है. व्हाट दे हैव गिवन यू हियर इज रेप्टिलिया possess three-chambered heart with an incompletely divided ventricle. What you have to tell here is that which one of the following groups of animals is correctly matched with its characteristic feature without any exception. ठीक है, so अभी हमने बहुत बार discuss हो चुकी है बातें, so ये तो हम cancel ही कर देते हैं. Then chordata possess a mouth with an upper and lower jaw. No, cyclostomes के पास कोई भी mouth jaws नहीं होते हैं. Chondrichthyes cartilaginous endoskeleton होता है. Yes, that's true. कॉन्ड्रिक्थीज के पास हमेशा कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता ही है. और आप देखो ये क्वेश्चन रिपीटेड है. दिस क्वेश्चन वॉज रिपीटेड अगेन इन ए ईयर, जो कि हमने अभी डिस्कस किया था इस टाइप का क्वेश्चन, राइट. देन मैमेलिया दे गिव बर्थ ऑलवेज, डोंट सम ऑफ देम दे ले एग्स ऑल्सो. सो दैट्स वाई सी आंसर इज राइट हियर. और इसी टाइप का क्वेश्चन देखो ये दो बार पूछा गया है. देन कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस राइट हियर, दैट इज Which one of the following statements is totally wrong about the occurrence of notochord? 2011 का question है ये. And what they have asked you is which one of the following statements is totally wrong, पूरा wrong है with the occurrence of notochord. And options are it is present only in the larval tail in Ascidia. It is replaced by vertebral column in adult frog. It is absent throughout life in humans from very beginning. या फिर it is present throughout life in amphioxus. These are the options in front of you. और आपको wrong बताना है with regard to occurrence of notochord. 2011 का question है ये. And let's see what all you have to answer. All right. Okay, so this is something that we had discussed some time before also. कुछ time पहले भी हमने ये बच्चों बातें discuss कर रखी हैं. So I don't think any confusion should be there regarding this. इसके regarding किसी को कोई confusion नहीं होनी चाहिए. अब देखो बात चल रही है यहाँ पर wrong statement about notochord. और इसके लिए भी मुझे mixed answers मिले. That is why I am discussing this here. That firstly अगर हम बात करें Ascidia की, so you all must remember कि जो Ascidia है that is a urochordate, right? Urochordates के अंदर this is true कि जो notochord होती है वो सिर्फ larva की tail region में ही present होती है. Then second statement, it is replaced by a vertebral column in adult frog. Adult frog vertebrate है, so definitely true. उसमें vertebral column से replace हो चुकी रहती है, ये भी सही है. Then it is absent throughout life in humans from very beginning. Humans के अंदर throughout life from very beginning absent ही रहती है क्या? नहीं, humans भी तो vertebrates हैं. हमारे अंदर भी embryonic stage पे notochord present होती है, so ये statement wrong है. It is present throughout life in amphioxus. Yes, amphioxus cephalochordate है जिसके अंदर throughout life head to tail region तक ये present रहती है. So that is why C is wrong statement here. इसमें क्या confuse होने वाली बात थी बताओ मुझे. Then next question हमारे सामने है और आपको A to D में चार figures दिए हैं. You have to select the correct option with respect to common characteristics of these two animals. दो आपको common characteristics वाले select करने. A और D mainly body wall के through respire करते हैं. A और D ये आपको दिख रहा है टीनिया है, दैट मीन्स प्लैटीहेलमिंथ्स आर्थ्रोपॉड मोलस्क एंड दिस इज योर निडेरिया. दिस इज निडेरिया. सो आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर ए और डी बॉडी वॉल के थ्रू रेस्पायर करते हैं. बी एंड सी दैट मीन्स निडेरिया और मोलस्क रेडियल सिमिट्री शो करते हैं. ए और बी दे शो निडोब्लास्ट फॉर सेल्फ डिफेंस, या फिर सी एंड डी दे हैव ट्रू सीलोम. दीज आर द ऑप्शंस एंड यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट वन. ओके, so let's see what all you have to answer. All right. Yes, definitely बच्चों बिल्कुल सही answers यहाँ पर आपने इस question के लिए दिए हैं. And we all already know कि यहाँ पर बात चल रही है common characteristic की. So A और D they don't respire through body wall, बिल्कुल गलत statement है. Then B and C they also don't show radial symmetry, ये तो mollusk है, right. Then other than that A and B
दे डू नॉट शो नीडोब्लास्ट, ये जो हमारा ए है वो तो प्लैटीहेलमिंथस है, नीडोब्लास्ट उसके अंदर नहीं होगा. देन सी एंड डी दे हैव अ ट्रू सीलोम. डेफिनेटली आपका मोलस्क और आर्थ्रोपॉड जो है बोथ ऑफ देम हैव द प्रेजेंस ऑफ ट्रू सीलोम, बोथ आर यू सीलोमेट्स, दोनों के पास ही ट्रू सीलोम प्रेजेंट होती है. दैट्स वाई हम डी आंसर सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से. देन 2010 का क्वेश्चन आपके सामने ये रहा बच्चों, वन एग्जाम्पल ऑफ एनिमल्स हैविंग अ सिंगल ओपनिंग टू द आउटसाइड दैट सर्व्स बोथ एज माउथ as well as anus is octopus, asterius, ascidia या फिर fasciola. आपको क्या सेलेक्ट करना है यहाँ पर, ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर एक ही ओपनिंग होती है, माउथ और एनस दोनों की तरह एक्ट करती है. सो आई होप यू ऑल रिमेंबर दैट दिस इज समथिंग दैट वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट. जब हम बात करते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म की जो कि ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान शो करता है, दैट मीन्स एक ही ओपनिंग, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम. सो वी ऑल रिमेंबर दैट प्लैटीहेलमिंथस में हमने ये बात पढ़ी थी, मोलस्क ऑक्टोपस एक मोलस्क है, देन एस्टीरियस इज एन इकाइनोडर्म, एंड एस्कीडिया हमने अभी देखा था दैट इज अ यूरोकॉर्डेट. सो फैसियोला वी ऑल नो दैट इट्स अ प्लैटीहेलमिंथस, एंड प्लैटीहेलमिंथस के अंदर वन ओपनिंग इज देयर which acts as mouth as well as anus. So that's why D has to be the right answer here. And बहुत से बच्चे हैं यहाँ पर जिन्होंने बिल्कुल सही आंसर दिया है, D they have given as the right answer. So that's absolutely very very appreciable. अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, अगेन फ्रॉम द ईयर 2010. क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे बच्चों, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट ऑल द फोर स्पॉन्जिला, लीच, डॉल्फिन एंड पेंगुइन इज करेक्ट. डॉल्फिन, पेंगुइन, स्पॉन्जिला, लीच, इन चारों के लिए कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है. और ऑप्शंस क्या है, पेंगुइन इज होम्योथर्मिक व्हाइल रिमेनिंग थ्री आर पॉइकिलोथर्म्स, लीच इज अ फ्रेश वाटर फॉर्म व्हाइल अदर्स आर मरीन, स्पॉन्जिला हैज स्पेशल कॉलर सेल्स विच आर नॉट फाउंड इन रिमेनिंग थ्री, या फिर ऑल आर बायलेटरली सिमेट्रिकल. These are the options that you have been given, and now let's see what all answers you have to give for this question. Lightning fast speed se bilkul jaldi jaldi answers aa gaye hain yahan par, aur answers bhi yes, very good, answers are absolutely right, very good. Very good response. Today I have actually received very good response in this particular chapter. So ab hum baat karte hain iske answer ki. So penguin homeothermic hai aur baki sabko isne kya kaha hai ki baki sab poikilotherms hai. So you all know that dolphin, yahan par dolphin bhi to ek mammal hai, dolphin bhi homeothermic hai, so that's why ye statement galat hai. Leech is fresh water, baki sare marine hai. You all must remember ki yahan par spongula jo hai wo khud ek fresh water porifer hai, okay, so that's why ye bhi galat hai. Then spongula ke andar specialized collar cells hote hain jo ki baki sab mein absent hai. This is absolutely true because spongula ek porifer hai, sirf porifer ke andar hi ye collar cells present hai, baki sab ke andar absent hai. Then all are bilaterally symmetrical, definitely this is also true. Definitely this is also not true. All are bilaterally symmetrical? No, we know that spongula jo hai wo bilaterally symmetrical yahan par nahi hai, so that's why D is also not wrong and C has to be the right answer. So C hamara correct answer ho gaya yahan par. And now next question hai hamare samne 2010 ka fir se, aur question hai in which one of the following organisms its excretory organs are correctly stated. ह्यूमन्स के अंदर होती है किडनी, सिबाशियस ग्लैंड्स एंड टेयर ग्लैंड्स, अर्थवर्म के अंदर होती है फेरिंजियल, इंटिग्यूमेंट्री एंड सेप्टल नेफ्रीडिया, कॉकरोच में मालफीजियन ट्यूबल्स एंड एंटेरिक सीके, या फिर फ्रॉग के पास किडनी, स्किन एंड बकल एपिथीलियम. दीज आर द ऑप्शंस, आपको क्या सिलेक्ट करना है. करेक्ट एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स किसके सामने लिखे हुए हैं, दैट यू हैव टू सिलेक्ट फ्रॉम हियर. फ्रॉम द ईयर 2010 दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड, एंड लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. चलिए, सो द आंसर दैट आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन, दे आर मिक्स्ड. मतलब इसके लिए तो ए बी सी डी सब तुक्का लगा रहे हो क्या. ऑल द आंसर्स यू आर गिविंग हियर, सारे ही आंसर्स दे दिए यहाँ पर.
ओके सो देखो करेक्टली मार्च पे की जब बात चलते हैं यहाँ पर, सो एक्चुअली यू हैव टू रिमेम्बर कि जो अपनी अर्थवर्म है उसके अंदर होते हैं नेफ्रीडिया. नेफ्रीडिया इज द ऑर्गन दैट वी हैव स्टडीड, और वो तीन टाइप्स के हो सकते हैं, फेरेंजियल, इंटिग्यूमेंट्री और सेप्टल. तीन टाइप के हो सकते हैं. सो दैट्स वाई बी इज द राइट आंसर हियर. बी आंसर करेक्ट है यहाँ पर, ठीक है, ऐसे तुक्के नहीं लगाने. एवरी वन हैज गिवन ए बी सी डी ऑल. देन क्रोकोडाइल एंड पेंगविन आर सिमिलर टू वेल एंड डॉग फिश इन विच ऑफ द फॉलोइंग फीचर्स. 2010 का क्वेश्चन है, क्या पूछा आपसे कि जो पेंगविन है और क्रोकोडाइल है ये वेल और डॉग फिश के साथ किस फीचर में कॉमन है, क्या कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है इनके बीच में. पजेस अ सॉलिड सिंगल स्ट्रैंडेड सेंट्रल नर्वस सिस्टम. दे ले एग्स एंड गार्ड देम टिल दे हैच. दे पजेस बॉडी स्केलेटन, सॉरी बोनी स्केलेटन, या फिर दे हैव गिल स्लिट्स एट सम स्टेजेस. दीज आर द ऑप्शंस एंड दैट यू हैव टू सिलेक्ट. क्रोकोडाइल, पेंगविन और वेल डॉग फिश, इनके बीच में क्या कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है, दैट यू हैव टू टेल. ओके सो लेट्स सी व्हाट ऑल यू हैव टू आंसर, क्या आंसर्स यहाँ पर आप बच्चे दे रहे हैं. लेट मी चेक. ऑल राइट, चलिए. सो एक बात तो सबको क्लियर है कि जो भी ऑर्गेनिज्म सामने लिखे आपके सब कॉर्डेट्स ही हैं, है ना. सो अकॉर्डिंग टू दैट यू हैव टू आंसर. इफ ऑल ऑफ देम आर बिलोंगिंग टू कॉर्डेटा, चारों ही कॉर्डेट्स हैं, क्रोकोडाइल, पेंगविन, वेल और डॉगफिश, सो उनके बीच में कॉमन कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, दैट दे ऑल आर गोइंग टू हैव फेरिंजियल गिल स्लिट्स. गिल स्लिट्स होंगे किसी स्टेज पे. सो डी आंसर जितने बच्चों ने दिया है बहुत ही बढ़िया, बिग राउंड ऑफ अप्लॉज उनके लिए. और बाकी आप कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, दे पजेस अ सॉलिड सिंगल स्ट्रैंडेड सेंट्रल नर्वस सिस्टम. सॉलिड सिंगल स्ट्रैंडेड नर्वस सिस्टम, इट इज नॉट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कॉर्डेट्स. ये हमारे कॉर्डेट्स की कैरेक्टरिस्टिक ही नहीं है. देन इफ वी टॉक अबाउट दे ले एग्स एंड गार्ड देम अंटिल दे हैच, सो दिस इज नॉट ट्रू फॉर ऑल ऑफ देम. दिस विल नॉट बी द ट्रू फॉर, दिस विल नॉट होल्ड ट्रू फॉर ऑल ऑफ देम. देन दे पजेस बोनी एंडोस्केलेटन, डेफिनेटली नॉट, सबके अंदर बोनी एंडोस्केलेटन नहीं होगा. डॉग फिश भी दिया है यहाँ पर, बट सबके पास फेरेंजियल गिल स्लिट्स तो डेफिनेटली रहेंगी ही. सो दैट्स वाई डी हैज टू बी द राइट आंसर हियर. एंड हियर वी हैव एक्चुअली कंप्लीटेड वन मोर क्वेश्चन, एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू अगेन फ्रॉम द ईयर 2010. एंड द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग काइंड ऑफ एनिमल्स आर ट्रिप्लोब्लास्टिक. ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल कौन है, फ्लैटवर्म, स्पॉन्जेस, टीनोफोर या फिर कोरल. अब दिस इज सम वेरी बेसिक थिंग दैट यू ऑल हैव टू रिमेंबर. वो जो टेबल हमने बनाया था इस चैप्टर से, अगर वो टेबल आपको याद है सो इट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर यू. एंड दैट्स वाई मैंने वो आपको होमवर्क में भी दिया था. जितने भी फ्लो चार्ट, माइंड मैप्स, टेबल्स हम यहाँ पर क्लास में बनाते हैं, दैट यू हैव टू रीड अगेन एंड अगेन. उसको आपको बार बार गो थ्रू करना है, वो आपकी लाइफ बहुत आसान बना देंगे. ओके सो नाउ लेट्स सी वॉट यू हैव टू आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. ओके येस एब्सोल्यूटली करेक्ट, मोस्टली आंसर्स इसके लिए राइट ही आए हैं. आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि कोई भी बच्चा इसका गलत आंसर देगा. आप सभी को पता है स्पॉन्जेस, कोरल्स और टीनोफोर्स डिप्लोब्लास्टिक है, वाइल प्लैटीहेलमिंथ्स, फ्लैटवर्म्स, दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक. सो दैट्स वाई ए हैज टू बी द राइट आंसर हियर. एंड हियर द लास्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस. So here the last question in front of us is from the year 2010 again. Our question is which one of the following statements about certain animal is correct. Correct statement batana hai. Roundworms matlab Aeschylmints aapki pseudocoelomates hai. Yes definitely hai. Is baat ko to hum bilkul bhool hi nahi sakte hai. Aeschylmints they have to be pseudocoelomates. Wo pseudocoelomates hoti hai. Bilkul sahi statement hai. Baaki sare statements yaha par wrong hai. So that's why A has to be the right answer for this question. And since I have received a very good response from this particular chapter, इस particular session में बहुत ही quick और बहुत correct response आप सभी ने दिए हैं, so that is why I will give a big round of applause for all of you. इसी तरह से आपको पढ़ते रहना है, इसी तरह से आपको questions practice करते रहने हैं, और हम मिलेंगे next class में with a new chapter. Then after that we will solve some more PYQs from that particular chapter as well. So जब तक हम next class में मिलते हैं, तब तक के लिए you all have to revise the things that we have already studied, make your own flow charts, make your own mnemonics. इसी तरह से आपको पढ़ना है इन chapters के लिए जिनमें इतने सारे examples या characteristics होती हैं. Otherwise कोई भी दूसरा इसके लिए आपके पास option नहीं है. You have to revise, you have to make your own tables and charts. And we will meet in the next class. Till then you all have to revise this, you all have to take care of yourself, and see you in the next class. Bye.